नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कोरल ड्रॉ की सहायता से एक साधारण स्केच को सुंदर और आकर्षक अलार्म घड़ी डिज़ाइन में कैसे बदलते हैं। यदि आप भी ड्राइंग को डिजिटल आर्ट में बदलना सीखना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बेहद उपयोगी है।
यदि आपको यह डिज़ाइन उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें और ऐसे ही रचनात्मक वीडियो के लिए हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद।